फ्रिज में रखे अंडे एक दिन जाग गए। एक ने चिल्लाया, हर रोज उबालना, ये कोई जिंदगी है? दूसरा बोला, हम में टैलेंट है, हमें ऑमलेट या केक में इस्तेमाल करो। किचन में हंगामा मच गया। अंडे, टोस्ट और तवा आपस में बहस करने लगे। तभी मम्मी आईं और मुस्कुराकर बोली, ठीक है, आज बनेगा स्पेशल केक। अंडे खुश हो गए।